Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dear kids, hope you all are happy and healthy at home. Do you know, children, what does a home means? It means where we all live and feel safe, protected and comfortable. प्यारे बच्चों, होम का मतलब है घर। जैसे हमारे पास है हमारा घर। घर वो होता है जहाँ पे इंसान फील करता है प्रोटेक्टेड, कंफर्टेबल एंड सेफ। Dear kids, in this video we will see homes of animals. इस वीडियो में हम एनिमल्स के होम्स देखेंगे, उनका नाम देखेंगे। जैसे इंसान को होम की ज़रूरत है, सेम वे एनिमल्स आल्सो नीड ए होम टू बी सेफ एंड प्रोटेक्टेड। वैसे ही एनिमल्स को भी घर की ज़रूरत है सेफ्टी के लिए, प्रोटेक्शन के लिए। सो टुडे योर जनरल अवेयरनेस टीचर इज गोइंग टू टीच यू अबाउट एनिमल होम्स। ओपन योर जनरल अवेयरनेस बुक एट पेज नंबर 76। अपनी जनरल अवेयरनेस बुक का पेज नंबर 76 ओपन करो। एनिमल होम्स, जानवरों के घर। एनिमल होम्स, जानवरों के घर। एनिमल्स हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ शेल्टर्स और होम्स। जानवरों के पास मुख्तलिफ किस्म के घर होते हैं। जैसे डॉग के लिए अलग, काऊ के लिए अलग, हॉर्स के लिए अलग। वैसे ही डिफरेंट टाइप्स ऑफ शेल्टर्स यानी मुख्तलिफ किस्म के घर। एनिमल होम्स, जानवरों के घर। रीड एंड कॉपी, रीड करो और कॉपी करो। जो ऊपर दिया गया है लाइन, यही लाइन आपको नीचे रिपीट करनी है। 4 लाइन्स में आपको ये रिपीट करना है। यहाँ पर भी पूरा पेज आपको ये रिपीट करना है। रीड एंड कॉपी। A bird lives in a nest. Bird means, birds में कौन कौन आता है? Crow, sparrow, pigeon, parrot, etc. ये सब रहते हैं नेस्ट में। Birds के घर को कहते हैं nest. A bird lives in a nest. A dog lives in a kennel. Dog के घर को बोलते हैं kennel. Dog kennel में रहता है। A dog lives in a kennel. Dog रहता है kennel में। A hen lives in a coop. मुर्गी रहती है, उसके घर को बोलते हैं coop. जहाँ मुर्गी रहती है उस घर को बोलते हैं coop. A horse lives in a stable. जहाँ घोड़ा रहता है उस घर को हम बोलते हैं stable. हॉर्स के घर को हम बोलते हैं stable. A cow lives in a shed. गाय शेड में रहती है। गाय, उसके घर को हम बोलते हैं shed. Animal homes. Read and copy. A bird lives in a nest. A dog lives in a kennel. A hen lives in a coop. A horse lives in a stable. A cow lives in a shed. आपको ये लाइन यहाँ पर लिखना है, रिपीट करना है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। So dear students, this was all about animal homes. Hope you enjoy. Take care. Allah Hafiz.